माफियाओं के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। यूपी के लिए योगी उपयोगी है। पहले स्वयं का विकास होता था, अब तो भाइयों बहनों विकास भी है और बुलडोजर भी साथ साथ चलता है। जो पैसा पहले दंगाइयों के सम्मान में खर्च होता था, आज उसी पैसे को हम लोग बुलडोजर की मरम्मत करा के तेल भरवाने का काम करते हैं और फिर उसी से दंगाइयों के ऊपर और हिस्ट्री सीटर के घरों पे चलाने का काम भी करते हैं। योगी आदित्यनाथ जी।